आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़े मेहरबान और निहायत रहम करने वाले हैं। किताब कब तक सादा रहेगी, कभी तो आगाज़ बाप होगा। किताब कब तक सादा रहेगी, कभी तो आगाज़ बाप होगा। जिन्होंने आज़ाद कश्मीर में कुछ नहीं किया, कभी तो उनका हिसाब होगा। आज हमारे साथ हमारे बहुत प्यारे साथी जनाब मज़हर भाई साहब के क्लास फेलो जिगरी दोस्त सरदार रब नवाज़ खान साहब हमारे साथ यूके में मौजूद है, वेल्स के मिडल में हैं। इनको यहाँ पर लाएँ। कदीम ज़माने की ट्रेन खड़ी है, उसकी 2 डब्बे बोगियाँ खड़ी हैं। और यहाँ पर ये जो रायली कोला होता है, जो ये ज़मीन से अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा ख़जाना है, जो इसका ढेर लगा हुआ है। इसके ऊपर जो है ना ये ट्रेन चलती है। और यहाँ पर अगर ये लगाएंगे कैमरा तो ये पुराना इनका रेल का इंजन है, जहाँ से ये जो स्टीम का इंजन है जो कोयले के ऊपर चलता है, ये ईजाद किया गया है। तो रब नवाज जो सरदार रब नवाज़ खान साहब जो हमारे साथ आए हैं, ये स्पेशल हमने टूर इनके लिए डिज़ाइन किया है मज़हर भाई ने। और हमारे